हेलो फ्रेंड्स, देखें ये मेरे पोटैटो थे, आलू लगाए थे मैंने। तो अब ये जैसे भी हैं खोद के अभी देखेंगे हम, रेडी हो गए होंगे। तो इससे हमको समझ में आता है कैसे रेडी हो गए, मतलब कब इन्हें हमने निकालना चाहिए। जो इनकी लीफ होती है अभी तक एकदम ग्रीन थी, अच्छी थी। अब 5-6 दिन से गर्मी भी बहुत पड़ रही है, धूप तेज हो रही है, तो ये सूखने लगी है। तो सूखने लगे जब कोई किसी भी चीज़ की हमें फसल तैयार हो गई है, जैसे खेतों में होता है तो पता चलता है, तब वो सूखने लगती है, पीली पड़ने लगती है पत्तियाँ उसकी। तो इससे हमको समझ में आ जाता है कि अब इसकी जो है बाहर निकाल लेना चाहिए, ये तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, मैंने काफ़ी लेट लगाया था, बस ऐसे ही कुछ आलू पड़े हुए थे जो काफ़ी उसमें स्प्राउट निकल गए थे चारों तरफ से। तो मैं फेंकने जा रही थी डस्टबिन में, छोटे छोटे से थे। तो मैंने सोचा कि लाओ, मेरा ये कंटेनर खाली पड़ा था, ये थर्माकोल का कंटेनर है, मिट्टी इसमें भरी हुई थी। नीचे इसमें कंपोस्ट रेडी हो रही है, ऊपर मिट्टी भर दिया था मैंने। तो मैंने सोचा इसमें लगा देती हूँ, देखते हैं आलू कितना रेडी होता है, कैसा होता है। मैंने भी पहली बार लगाया है फ्रेंड्स। तो ये मैंने लगाया था दिसंबर लास्ट में, मतलब क्रिसमस के बाद, बिल्कुल लास्ट दिसंबर चल रहा था तब मैंने लगाया था। और देखते हैं कैसे बने, कितने बने। तो मैं निकालती हूँ फ्रेंड्स, फिर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखें, मैंने सारा ये खोद लिया है। ये मेरा टूल्स था, इसकी मदद से, क्योंकि खुरपी से अगर हम खोदते हैं तो आलू जो हमारे होते हैं वो कटने लगते हैं, ख़राब होने लगते हैं। तो देखें बिल्कुल छोटे छोटे अभी बन भी रहे थे, लेकिन अब इनका सीज़न चला गया है। अगर मैं इन्हें रहने भी देती तो भी ये सूख जाते, तो इसलिए मुझे खोदना ज़रूरी था। और फ्रेंड्स, मैं आपको रिजल्ट बताऊँ। ये देखें, ये इसकी जो रूट्स होती है ना, रूट्स में ही ये इस तरीके से पोटैटो बनाना स्टार्ट करता है। तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि मुझे इतना अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। देखें छोटे छोटे बहुत हैं, ये भी बना ही रहे थे, और लेकिन हमारे पास वक्त नहीं था। असल में मैंने इन्हें काफ़ी लेट लगाया। इसे जो है पता है कि लगाया जाता है सितंबर अक्टूबर तक में लगाया जाता है आलू को। बहुत सारे छोटे छोटे इसमें बहुत सारे हैं। तो उससे फिर क्या होता है, इसे ज़्यादा वक्त मिल जाता है। सर्दियों में आलू हमारा रेडी होता है, और मैंने लगाया था लास्ट सर्दी में, जबकि आलू खुद के आने लगता है। फ्रेंड्स, मैं ये इसलिए कर रही हूँ, आप सोच रहे हैं मिट्टी दिखा रही हैं कि और कहीं आलू छुपा हुआ तो नहीं है। चलिए कोई बात नहीं। तो मैंने लगभग 250 ग्राम आलू लगाया था फ्रेंड्स, जिसमें से मेरा जो है रेडी हुआ है लगभग 2 kg आलू। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, एक और 100 कितने सारे मिल गए। देखा, इसीलिए मैं खोद रही थी मिट्टी को कि शायद कोई बीच में दबा हुआ हो, है ना। ये देखिए, एक और यहाँ पे दिख रहा है, ये और है, छोटा सा है ये। तो फ्रेंड्स, इसलिए मैं खोद रही थी। ये देखिए, ये भी छोटा सा है, और ये तो भी बन ही रहा था, बेकार है ये। ओह, एक और मिल गया। तो मैं इसलिए खोद रही थी कि शायद कहीं एक आधे अगर रह गए होंगे तो दिखाई दे देंगे। तो ठीक है, मैं आपको दिखाती हूँ अपने आलू। ये हैं फ्रेंड्स मेरे आलू, एक डलिया भर के, यानी कि अगर मैं इन्हें सिर्फ आलू की भुजिया बनाती हूँ फ्रेंड्स, तो ये मेरे 2 बार बन जाएंगे आराम से। और देखिए, इनका साइज भी कितना अच्छा, बड़ा बड़ा जो है आलू रेडी हुआ है, जैसे कि हम मार्केट से लेने जाते हैं, है ना। बस ये जो शुरू में पड़ गए वो अच्छे बड़े हो गए, और जो अभी पड़े हैं वो छोटे छोटे हैं, है ना। काफ़ी अच्छे आलू तैयार हुए हमारे, और घर के हैं, ऑर्गेनिक है फ्रेंड्स। तो ये तो मैंने अभी ट्राई किया था। अब नेक्स्ट ईयर से जो है मैं टाइम पे इनको लगाऊंगी, और पूरे कंटेनर में लगाऊंगी। अभी मैंने हाफ कंटेनर में लगाया था, तो मेरा इतना सारा निकला है। और ये है इसकी रूट्स, प्लांट है इसका। देखें रूट्स में इस तरीके से ये देखें, छोटा छोटा बनना स्टार्ट होता है रूट में ही, और फिर बड़े होते जाते हैं। फ्रेंड्स, मैंने भी पहली बार इनके प्लांट देखे, पहली बार मैंने ये हार्वेस्टिंग किया है, निकाला है, लगाया भी पहली बार था, कभी मैंने लगाया नहीं था इससे पहले। तो ठीक है फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा वीडियो आपको ज़रूर बताइएगा, और अगर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो आप भी अपने घर में इसी तरीके से नए नए जो है
काम करते रहिए और एक्सपेरिमेंट करते रहिए, उससे आपको भी जो है नया नया तजुर्बा मिलता है कुछ करने से। खाली मत बैठिए, कुछ तो कभी गार्डनिंग में कुछ करते रहिए नया, कभी और कोई काम, जो भी काम आपको आते हैं तो कुछ भी करते रहिए। तो ठीक है फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।